वीडियो देख रहे सारे भैन भरावों प्यार भरी सत श्रीकाल जी। पेश करदे 14 मार्च 2023 दीआं वड्डीआं खबरां। बस च सफ़र करन वाले हो जाओ सावधान। सीएम मान वालों एक होर गरंटी होई पूरी। सरकार वालों 48,000 दे सोलर पैनल फ्री दिते जा रहे हैं। हाँ जी दोस्तों, हुण इन्हां मुख खबरां दे उत्ते विस्तार नाल गल करदे आं। उस तो पहले नए आए भैन भरावों नूं बेनती है कि जेकर चैनल नूं सबसक्राइब नहीं करिया तां चैनल नूं सबसक्राइब जरूर कर लो ते नाल लगदे बैल आइकन दे बटन नूं दबा के ओल ते जरूर प्रेस कर लेना तां जो आने वाली हरेक वीडियो तुहाडे तक पहुँचती रहेगी। सो दोस्तों चलदे आं मेन अपडेट दे उत्ते। पंजाब सरकार दा गुरु नगरी अमृतसर लई वड्डा ऐलान। मुख्यमंत्री भगवंत मान की अगवाई वाली पंजाब सरकार ने गुरु नगरी अमृतसर शहर के सुंदरीकरण लई विकास कार्यां ते तकरीबन 6.90 करोड़ रुपए खर्च करन दा फैसला किया है। इस गल की जानकारी स्थानक सरकारां बारे मंत्री डॉक्टर इंद्रबीर सिंह निजर ने दिती है। उन्हां कहा कि मुख्यमंत्री भगवंत मान की अगवाई वाली पंजाब सरकार सूबे के लोगों नूं बुनियादी सहूलतां साफ सुथरा ते प्रदूषण रहित वातावरण मुहैया करवाउण लई हर संभव उपराला कर रही है। इस दिशा विच एक कदम होर पुटदिआं होया पंजाब सरकार वालों अमृतसर शहर के सुंदरीकरण लई विकास कार्यां दे तकरीबन 6.90 करोड़ रुपए खर्चन दा फैसला लिया गया है। झोने की इस किस्म नाल होवेगी मोटी कमाई। 2 महीनों दे विच ही वाढ़ी लई तैयार। हाँ जी दोस्तों, तुहानूं दस दिए कि भारत में कणक अते झोने की बहुत ज़्यादा वरतों की जाती है। वध तो वध किसान कणक अते झोने की फसल उगाते हैं। इस दौरान किसान अपनियां नवी फसल भी उगा रहे हैं। अजिही स्थिति विच असीं तुहानूं गर्म झोने बारे जानकारी दे रहे हैं। ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਲਈ ਲਾਹੇਵੰਦ ਧੰਦਾ ਸਾਬਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਪਰ ਕਮਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਦੇਸ਼ 'ਚ ਝੋਨੇ ਦੀ ਵਧੇਰੀ ਮੰਗ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ 80% ਦੇ ਕਰੀਬ ਲੋਕ ਚੌਲਾਂ ਦੇ ਸ਼ੌਕੀਨ ਹਨ। ਅਜਿਹੀ ਸਥਿਤੀ 'ਚ ਝੋਨੇ ਦੀ ਕਾਸ਼ਤ ਇੱਕ ਲਾਹੇਵੰਦ ਧੰਦਾ ਸਾਬਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਨਾਲ ਹੀ ਕਿਸਾਨ ਨਵੀਆਂ ਕਿਸਮਾਂ ਦੀ ਕਾਸ਼ਤ ਕਰਕੇ ਦੁੱਗਣਾ ਮੁਨਾਫਾ ਕਮਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਝੋਨੇ ਦੀਆਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਿਸਮਾਂ 'ਚ ਗਰਮ ਝੋਨੇ ਦੀ ਕਾਸ਼ਤ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫ਼ੀ ਮੁਨਾਫਾ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੀ ਕਾਸ਼ਤ ਕਰਕੇ ਕਿਸਾਨ ਘੱਟ ਸਮੇਂ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਨਾਫਾ ਕਮਾ ਸਕਦੇ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ ਗਰਮ ਝੋਨੇ ਦੀ ਫਸਲ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ 2 ਤੋਂ 3 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਗਰਮ ਝੋਨਾ ਚੂੜਾ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਵਰਤਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਪੱਛਮੀ ਬੰਗਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਝੋਨੇ ਦੀ ਮੰਗ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਕੋਟਕਪੂਰਾ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਚਲਾਣ ਦੀ ਕਾਪੀ ਲੈਣ ਸੰਬੰਧੀ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੀ ਅਰਜ਼ੀ ਹੋਈ ਰੱਦ। ਕੋਟਕਪੂਰਾ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਸੰਬੰਧੀ ਚੱਲ ਰਹੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਵੱਲੋਂ ਸਥਾਨਕ ਇਲਾਕਾ ਮੈਜਿਸਟ੍ਰੇਟ ਅਜੇਪਾਲ ਸਿੰਘ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਚਲਾਨ ਦੀਆਂ ਨਕਲਾਂ ਲੈਣ ਲਈ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਅਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਅਦਾਲਤ ਵੱਲੋਂ ਰੱਦ ਕਰਨ ਦੇ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਹਨ। ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਅਰਜ਼ੀ ਦੇ ਕੇ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਜਾਂਚ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਟਕਪੂਰਾ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਵਿੱਚ ਨਾਮਜ਼ਦ ਕਰਕੇ 7,000 ਪੰਨਿਆਂ ਦਾ ਚਲਾਨ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਇਸ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮਾਨਤ ਲਈ ਵਧੀਕ ਸੈਸ਼ਨ ਜੱਜ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਅਰਜ਼ੀ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਬਹਿਸ ਲਈ ਉਸ ਨੂੰ ਚਲਾਨ ਦੀਆਂ ਨਕਲਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਜਾਂਚ ਟੀਮ ਨੇ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੀ ਅਰਜ਼ੀ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦਿਆਂ ਅਦਾਲਤ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਾਨੂੰਨ ਮੁਤਾਬਿਕ ਮੁਲਜ਼ਮ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਚਲਾਨ ਦੀਆਂ ਨਕਲਾਂ ਹਾਸਿਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਬਹਿਸ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਦਾਲਤ ਵੱਲੋਂ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੀ ਅਰਜ਼ੀ ਖਾਰਜ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਚਲਾਨ ਦੀਆਂ ਨਕਲਾਂ ਦੇਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਸਕੂਲ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਵੱਲੋਂ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਚ ਦੇ ਹੁਕਮ। ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਅਣਗਹਿਲੀ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰਕੇ ਦੋਸ਼ੀ ਪਾਏ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਅਤੇ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਅਪਰਾਧਿਕ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਕੂਲ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਸਟੇਟ ਟੀਚਰ ਯੋਗਤਾ ਟੈਸਟ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਚ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੈ ਕਿ ਬੀਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਹੋਏ ਪੰਜਾਬ ਸਟੇਟ ਟੀਚਰ ਯੋਗਤਾ ਟੈਸਟ ਦੇ ਪੇਪਰ ਦੌਰਾਨ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੱਤਰ ਵਿੱਚ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਸਕੱਤਰ ਪੱਧਰ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਤੋਂ ਕਰਵਾਉਣ ਦੇ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਅਣਗਹਿਲੀਆਂ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰਕੇ ਦੋਸ਼ੀ ਪਾਏ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਅਤੇ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਅਪਰਾਧਿਕ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬੈਂਸ ਨੇ ਪੇਪਰ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਥਰਡ ਪਾਰਟੀ ਏਜੰਸੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੂੰ ਹਦਾਇਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਫੀਸ ਲਏ ਬਗੈਰ ਹੀ ਇਹ ਪੇਪਰ ਜਲਦ ਲਵੇ।
उन्हें स्कूल सिक्ख्या विभाग के अधिकारियों को हिदायत कीतियां हैं कि थर्ड पार्टी नाल पेपर लैण संबंधी किए जाने वाले इकरारनामे विच यह मद भी शामिल करन कि जेकर पेपर आयोजन कंपनी यह मद भी शामिल करन कि जेकर पेपर आयोजन करने वाली संस्था वालों कोई त्रुटि पाई जाती है तो वह विद्यार्थियों इस दा मुआवजा भी देंगे। जेकर तुसीं बस से सफ़र करते हो तो हो जाओ सावधान। जेकर तुसीं बस दे विच सफ़र करते हो तो सावधान हो जाओ। दरअसल पंजाब रोडवेज की बस में सफ़र कर रहे एक शरारती अंसर वालों उस नूं बेहोश करके उसका समान चोरी करने का मामला सामने आया है। जानकारी अनुसार बेंगलोर तो दिल्ली हवाई अड्डे ते पहुंचन तो बाद यात्री हरमिंदर सिंह पंजाब रोडवेज की बस से बैठा सी, जिसने अंबाला छावनी जाना सी, पर उस दे नाल वाली सीट ते बैठ मंदबुद्धि सवार ने उस नूं कोई नशीला पदार्थ खवा के बेहोश कर दिता अते हाथ विच पहने सोने दे कंगन घड़ी मोबाइल अते होर समान चोरी करके फरार हो गए। बस कंडक्टर ने इसकी सूचना स्टेशन सुपरवाइजर दफ्तर नूं दित्ती अते रोडवेज मुलाजमां तरसेम सिंह बलविंदर सिंह ने घटना की सूचना पुलिस चौकी नूं दित्ती, जिसते हौलदार कुलविंदर सिंह पुलिस समेत मौके पर पहुंचे अते जांच दौरान उसके ब्रीफकेस विचों एक चैन बुक मिली जिस विच अंबाला का पता लिखा होया सी। उस पते के आधार पर पुलिस ने यात्री हरमिंदर सिंह के रिश्तेदारों नूं बुला के बस अड्डे ते बुलाया। पुलिस अनुसार चोर समान चोरी करके रस्ते विच ही उतर गया, जिस कारण उसकी पछाण नहीं हो सकी, जबकि हरमिंदर सिंह काफ़ी समय तो बेहोशी की हालत में सी, जिस कारण वह ठीक तरह चल भी नहीं सकता सी। रिश्तेदार ने रोडवेज मुलाजमान से पुलिस का धन्यवाद किया। कांग्रेस की सबका विधायक सत्कार कौर दियां वधियां मुश्किलां। पंजाब विच आम आदमी पार्टी की सरकार बनने तो बाद बिजनेस विभाग वालों लगातार कार्रवाई की जा रही है। पिछली सरकार के कई मंत्रियों ते विधायकों ते साबका विधायकों के आमदन तो वध जायदाद के मामले च कार्रवाई की जा रही है। अज फिरोजपुर बिजनेस विभाग की तरफों फिरोजपुर देहाती तो कांग्रेस की साबका विधायिका जो कि हुण भाजपा विच शामिल हो चुकी है सत्कार कौर गहरी नूं आमदन तो वध जायदाद के मामले दे विच समन भेज के उन्हां तो 3 घंटे तक पूछताछ की। दूजे पासे साबका विधायक सत्कार कौर गहरी ने कहा कि उन्होंने अज बिजनेस विभाग वालों आमदन तो वध जायदाद के मामले में बुलाया गया। साबका विधायक ने कहा कि सानू पूछे गए सारे सवालों के पूरे जवाब दिते, असी उन्होंने पूरा सहयोग देवांगे। साडे विरुद्ध झूठियां शिकायतें कीतियां गईयां हन कि उन्होंने आमदन तो वध जायदाद बनाई है, असी बिजनेस नू पूरा सहयोग देवांगे। हुण नहीं आवेगा बिजली का मोटा बिल, गर्मियों तो पहला उठाओ सबसिडी का फायदा। पंजाब 600 यूनिट तक बिजली फ्री है। सर्दियों में तो लोगों ने जीरो बिल का लाहा ले लिया, पर गर्मियां शुरू होंदिया ही सब नूं धुड़कू लगा है कि हुण मोटा बिल भरना पै सकता है। अजिहे विच हरी ऊर्जा इस संकट नूं दूर करन दे विच मददगार साबित हो सकती है। दरअसल तुसीं अपने घर की छत ते सोलर पैनल लगा के आसानी नाल लोड़ींदी बिजली पैदा कर सकते हो। सरकार इस काम विच तुहाड़ी मदद करन लई भी तैयार है ते तुहाड़ी लगातार लागत घटाउण लई सोलर पैनलां ते सबसिडी भी दिंदी है। आओ जानदे हां कि पैनल लगाउण ते किन्ना खर्चा आवेगा ते सरकार किन्नी सबसिडी मिलेगी। पहला अपनी जरूरतों का फैसला करो। जे तुसी सोलर पैनल लगाना चाहते हो तो सब तो पहला ये समझ लो कि तुहानू किन्नी बिजली की लोड़ है, तुहाड़े घर दे विच बिजली के किन्ने उपकरण हैं। दस दिए कि तुहाड़े घर दे विच 2-3 पखे, 1 फ्रिज, 6-8 LED लाइटां, 1 पानी की मोटर ते TV वर्गियां चीज़ां बिजली नाल चलन वालियां हन। इस दे लई तुहानू 1 दिन 6-8 यूनिट बिजली की लोड़ पवेगी। मोनोपार्क 5-फेशियल सोलर पैनल इस समय नवी तकनीक वाले सोलर पैनल हैं। इस अगे ते पिछे दोवां तो पावर जनरेट की जाती है। जेकर तुसी अजिहे 4 सोलर पैनलों इकट्ठा करते हो तो तुहानू रोजाना 6-8 यूनिट बिजली आसानी नाल मिल जाएगी। ये 4 सोलर पैनल लगभग 2 किलोवाट के होंगे। सरकार दे रही है सबसिडी। भारत में सूरजी ऊर्जा उत्साहित करने के लिए नवी ते नवियानयोग ऊर्जा मंत्रालय ने सोलर रूफ टॉप स्कीम शुरू की है। तुसी डिस्कॉम दे पैनल दे विच शामिल किसी भी विक्रेता द्वारा अपने घर की छत ते सोलर पैनल लगा सकते हो अते सबसिडी लई अर्जी दे सकते हो।
इस विच 5 सालां लई छत वाले सोलर की सांभ संभाल करन लई विक्रेता की जिम्मेदारी भी शामिल होवेगी। 40% तक सबसिडी जे तुसी 3 किलोवाट तक के सोलर रूफटॉप पैनल लगाते हो तो सरकार तुहानू 40% तक की सबसिडी देगी। इस दे नाल ही जेकर तुसी 10 किलोवाट तक के सोलर पैनल लगवाते हो तो तुहानू 20% सबसिडी मिलेगी। राज्यां विच स्थानक बिजली वंड कंपनी इस योजना नू चला रही है। इसका किन्ना होगा खर्चा? जेकर तुसी 2 किलोवाट का सोलर पैनल लगा रहे हो तो इसकी कीमत लगभग 1,20,000 रुपये होगी, पर तुहानू सरकार दे तो इस ते 40% सबसिडी मिलेगी। फिर तुहाड़ी लागत घट के 72,000 रुपये रह जाएगी अते तुहानू सरकार तो 48,000 रुपये की सबसिडी मिलेगी। सोलर पैनलों की उम्र 25 साल है। अजिही स्थिति विच एक बार विच इन्ना निवेश करके तुसी लंबे समय तक महंगी बिजली का छुटकारा पा सकते हो ते तुहानू एक तरह नाल मुफ्त ही बिजली मिलेगी। इंज करो अप्लाई। सोलर रूफटॉप नू स्थापित करने लई तुहानू इस दी अधिकारिक वैबसाइट solarrooftop.gov.in ते जाना पवेगा। इस तो बाद तुहानू सोलर रूफटॉप लई अप्लाई करने लई करना पवेगा। तुहाडे सामने एक होर नवा पेज खुलेगा, इत्थे तुसी स्टेट दे हिसाब नाल लिंक सिलेक्ट करो। इस तो बाद फार्म खुलेगा, इस विच तुसी अपनी सारी जानकारी भरदे हो। सबसिडी दी रकम सोलर पैनलां दी स्थानक ते 30 दिनां दे अंदर अंदर डिस्कॉम द्वारा प्रदान कीते तुहाडे खाते विच क्रेडिट कीती जाएगी। पंजाब कांग्रेस ने जलंधर जिमनी चोण लई अपने उम्मीदवार का ऐलान किया। पंजाब कांग्रेस के जलंधर जिमनी चोण लई अपने उम्मीदवार का ऐलान कर दिता है। भारत जोड़ो यात्रा दौरान जलंधर के MP संतोख सिंह चौधरी का देहांत हो गया सी। कांग्रेस ने संतोख सिंह चौधरी की धर्मपत्नी करमजीत कौर चौधरी नूं अपना उम्मीदवार ऐलानिया है। तुहानू दस दिए कि पंजाब के जलंधर तो कांग्रेस के लोग सभा मैंबर संतोख सिंह चौधरी की भारत जोड़ो यात्रा दौरान दिल का दौरा पैण कारण मौत हो गई सी। जिक्रयोग है कि वह भारत जोड़ो यात्रा से राहुल गांधी का पैदल यात्रा कर रहे सन। इस दौरान उन्होंने दिल का दौरा पै गया, जिस तों बाद उन्होंने तुरंत हस्पताल ले जाया गया जिथे डाक्टर ने उन्होंने मृतक ऐलान दिता। पंजाबियों नाल कीता एक होर वादा पूरा करन जा रही है मान सरकार। सेहत मंत्री डॉक्टर बलबीर सिंह ने दावा किया है कि फरिश्ता स्कीम पंजाब विच लागू होने जा रही है, जिस तहत पंजाब जां पंजाब तो बाहर का कोई भी व्यक्ति जेकर सड़क दुर्घटना विच जख्मी हुंदा है तो जख्मी व्यक्ति नूं नेड़े दे हस्पताल विच पहुँचाने वाले नूं पंजाब सरकार फरिश्ता मानते हुए उसनू 2,000 रुपये सम्मान राशि देवेगी। जख्मी नूं हस्पताल पहुँचाने वाले कोलों किसी भी तरह की कोई पुछगिछ नहीं की जाएगी। इस तो इलावा जख्मी का इलाज मुफ्त किया जाएगा, चाहे उसनू प्राइवेट हस्पताल विच ही क्यों ना दाखिल करवाया गया होवे। सारे इलाज का खर्चा पंजाब सरकार सहन करेगी। आम आदमी क्लीनिका बारे गल करदे डॉक्टर बलबीर सिंह ने कहा कि सूबे विच मुख्यमंत्री भगवंत मान की अगवाई विच सेहत सेवावां विच क्रांतिकारी बदलाव लिया गया है अते हुण सब डिवीजन के जिला हस्पतालों विच वध तो वध सहूलतां दे के इत्थे भी सेहत सेवावां नूं मजबूत किया जाएगा। हुशियारपुर जिले विच पहली बार आउण ते सेहत मंत्री नूं पंजाब पुलिस की टुकड़ी वालों गार्ड ऑफ ऑनर दिता गया। हाँ जी दोस्तों, ये अज दियां मुख ते वड्डियां खबरां। उम्मीद है वीडियो तुहानू पसंद आई होगी। वीडियो की जानकारी चंगी लगी हो तो वीडियो नू लाइक ते चैनल नू सबसक्राइब करना ना भुलना। धन्यवाद, मिलते नवी वीडियो नवी जानकारी लैके।